स्ट्रीट फूड पाकिस्तान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को लाजमी से दबाएं ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन वक्त पर मिलता रहे। अस्सलाम वालेकुम। बाला जी क्या हाल है? खैरियत है? पहली लत्ती है, ये क्या देसी मक्खन है? माशाल्लाह। थोड़ा घुमाना है इसको, बाल्टी को यार। आपके साथ नहीं नमक थोड़ा तेज कर देना, ब्लड प्रेशर में लो है।